क्या आपको पता है हमें हिचकी क्यों आती है? तो देखो, असल में हमारे शरीर के अंदर एक डायफ्राम नाम की मसल्स होती है जो हमारी मदद करती है सांस लेने में। लेकिन जब हम ज़्यादा ठूस कर खाना खा लेते हैं या बहुत ठंडा पानी पी लेते हैं तो पेट फूलने की वजह से डायफ्राम सिकुड़ जाता है, जिससे हम अच्छे से सांस नहीं ले पाते हैं। इसी वजह से हमें हिचकी आती है। लेकिन अगली बार जब हिचकी आए तो समझ लेना डायफ्राम अच्छे से काम नहीं कर रहा है। ये मत सोचना कि कोई आपको याद कर रहा है।